देश भर से पैदल चल रहे प्रवासी मजदूरों को, उनकी व्यवस्था को देखकर यही लगता है कि उनके रोम रोम से, उनके हृदय से यही सरकार से बारंबार आग्रह हो रही है, यही प्रार्थना कर रहे हैं वो कि मत मारो सरकार हमें, हम जीने के हकदार हैं। मत मारो सरकार हमें, हम जीने के हकदार हैं। मजबूर हैं हम, मजदूर हैं हम, मजबूर हैं हम, मजदूर हैं हम। गरीबी से लाचार हैं कि मत मारो सरकार हमें, हम जीने के हकदार हैं। हम भी जने इस मिट्टी में, हर काम में हाथ बटाया है। गढ़ा मिट्टी भी ढोया है, कूड़े भी सर पे उठाया है। विवश है पैदल चलने को, विवश है पैदल चलने को। जीवन मेरी मझधार है कि मत मारो सरकार हमें, हम जीने के हकदार हैं। तपा है धूप में भी हमने, अग्नि में तन को जलाया है। तपा है धूप में भी हमने, अग्नि में तन को जलाया है। इन शहरों को बनाने में खून पसीना लगाया है कि जीने दो सरकार हमें। यह विनती बारंबार है कि जीने दो सरकार हमें। यह विनती बारंबार है, मत मारो सरकार हमें, हम जीने के हकदार हैं। अपने ही से का सुख भी हमने दूसरों को दे आया है। बन कर के सीढ़ी कितनों को हमने ऊपर पहुंचाया है। पहुंचा दो अपने गांव हमें, पहुंचा दो अपने गांव हमें। बस आखिरी दरकार है, बस आखिरी दरकार है। पहुंचा दो अपने गांव हमें। बस विनती आखिरी बार है, मत मारो सरकार हमें, हम जीने के हकदार हैं। कि मत मारो सरकार हमें, हम जीने के हकदार हैं। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।